It was in the month of September. September. Yeah. So let me first give the presenting the tie and the cup, and after that I will give the mic to him to share his experience of SSP and also to you all if you have any questions to ask. Okay. Who was recommended on 24 or 26 November from 24 SB Bangalore. Can you see his name on the board? 773 serial number. 773. Yes, sir. Yeah, that's where he is, that number. Yeah? Yes, right, 26 November, 24 SSB. Right. So, as per our tradition, let me first present in the tie and the cup, and then we will speak to him and ask him about his experiences. And when he's sharing his experiences as a class, I would depend that all of you must note down some points from his preparation method, which also I'll ask him, and note it down so that you can incorporate that in your own preparation for your SSB. And Aman has brought a lot of sweets. These are sweets of success. और ये sweets अब आपके कर्जे हैं. ये अपना उतार के जा रहा है. जो खाया था इसने. Right. तीन बार खाया था. Right. तो एक बार ही उतारना है, कोई बात नहीं. आपने भी खाना दिया है और फिर तैयारी करनी है अच्छा करके उतारने की. ठीक है. सो अमन, आई वुड फर्स्ट लाइक यू टू शेयर हाउ डू यू प्रिपेयर फॉर एसएसबी आफ्टर यू फिनिश द एमएस ट्रेनिंग एंड यू हैड अ एसएसबी आफ्टर 1 मंथ और 2 मंथ फॉर एवर. राइट. सो व्हाट वाज दैट पीरियड एंड हाउ मच हाउ डू यू प्रिपेयर. राइट. सो आफ्टर दैट वी विल कम टू योर एसएसबी. सो हेलो एवरीवन. लाइक माय अमास बैच वाज कंप्लीटेड ऑन 21 सितंबर. And on that same date, SSC Tech had come. So I took like 2 months. कि मैंने सोचा था कि 2 महीने के बाद मैं gap लेके आराम से खुद से पढ़ के then I will go, because मैं सोच के गया था कि this is with my last attempt only. मैं इस mindset से गया था कि जाऊँगा तो ताबड़तोड़ मचा के आऊँ. Then after going to home, like I used to follow. First of all, you will get to know about the oaths and all. So you have to follow that oaths, okay? And this is a gurukul basically. So you have to follow just Amas for your recommendation, okay? And then after that, I used to prepare for the story. Like sir बोलते थे कि ज़्यादा stories नहीं, जो stories हैं उन्हीं में ज़्यादा themes ढूँढोगे तो mind अपने आप ही चलता जाएगा. तो उससे और creative चीज़ें आती रहेगी. Then I used to do that and my timer के साथ like psych, bat and SRT, I used to do that thing before my attempts. And GTO के लिए you will need to know about that all the things like rules and all. बस उनको पढ़ लो, GTO सब clear हो जाएगा. And GD and lecture time मैं थोड़ा weak था उन चीज़ों में, but मैं क्या करता था mirror के सामने रख के and I used to practice for lecture. Like timer लगा दिया 3 मिनट के लिए and बोलता रहता था. और जो डेटा डायरी आप लोग बनाएंगे उसमें जो डेटा लिखेंगे तो वो माइंड में स्ट्रक कर जाएगा उसी टाइम. लाइक कुछ भी बोल रहे हो तो यू विल गेट टू नो दैट हाँ दिस पॉइंट विल कम एंड यू विल ऐड. तो उससे और चीज़ें इम्प्रूव होती जाएगी. देन आफ्टर 2 मंथ्स आई गो टू एसएसबी. लाइक मैं स्क्रीनिंग के लिए बैठा. लाइक ऑन दैट डे 150 कैंडिडेट्स केम. लाइक इट वॉज लाइक मिनिमम वेरी मिनिमम दिस टाइम. एंड वैसे 200-300 आ जाते थे बट इस बार कम आए. बट आई गॉट अ स्क्रीनिंग इन दैट. There was a picture like in that boy and girl looking in a book something and they were holding a bag. तो मैंने जब project बनाया था अपने तो I analyzed that picture कि मैंने same अपने friend के साथ वो picture मतलब मैं ही खड़ा हूँ उधर. तो I made a same story like मैंने अपना project mention कर दिया उसमें and all सब कुछ क्यों because मैंने project थोड़ा अच्छा बनाया था तो patent and all हुआ था तो मैंने सब कुछ include कर दिया था and I got screened and GD में मैं अच्छा बोला था तो I got screened. Yeah. Continue with your points about psych test and the GTO. Then I went for the psych test. Like मैं psych पर बैठा 7 to 8 pictures of Amas. मैं just बैठ के देख रहा हूँ और लिख रहा हूँ उसको भी आराम से. तो it was like very easy for me and back मैं आराम आराम से कर रहा था. तो I did full 60 backs and SRTs. I like first I used to do SRTs like I'm making lines 3 to 4 lines. But here I came up with that like पॉइंट्स में लिखोगे तो ज़्यादा टाइम मिलेगा तुम्हें लिखने के लिए. एंड एसडी जस्ट प्रिपेयर एसडी फ्रॉम योर सेल्फ एंड जस्ट रोट इट इन 15 मिनट्स. 10 मिनट जल्दी भी कंप्लीट करोगे तो यू कैन रीड दैट थिंग. तुमने सब ठीक लगा एंड रिवीजन के लिए टाइम मिल जाएगा. थैंक यू.
And then you had your interview on which day? First, second, no, the last day. Last fourth day. Day. So then talk I was the last candidate. Last candidate for the candidate. Achha. And how was your GTO ground? 2 days at GTO ground. Sir, GTO was amazing. Like sir, का एक वो था जिसमें you have to practice exercise for 1 hour. ठीक है, तो उससे क्या करा मैं 14 to 15 individual obstacles करके आया. तो उससे एक GTO में impact create हो गया. बट इन जी डी मैं फर्स्ट जी डी में थोड़ा कम बोला, बट मुझे पता था कि मुझे अपने आप को आगे बढ़ाना है, तो मैं सेकंड जी डी में और अच्छा बोलने लग गया कि पॉइंट्स नहीं आ रहे थे. ठीक है, एक टाइम मिलता है कि आपको थोड़ा नीचे आता है, लेकिन आपको नेक्स्ट टास्क में ही ऊपर जाना है. एंड इन पी जी टी में सब ऐसे हो गया कि मतलब मैं जा रहा हूँ बस पी जी टी करते हुए जा रहा हूँ. एंड आई वॉज इन साइड ओनली, होता है ना अंदर और बंदर, तो वो चीज़ था. देन कमांड टास्क, एक्चुअली अगर स्टोरी है 17 सितंबर को हमारे कमांड टास्क हुआ था अमास पे, एंड आई वॉज द फर्स्ट कैंडिडेट टू गो देयर फॉर द, मतलब सर ने बोला था, तो आई वॉज कॉल्ड. मैंने इतनी डांट खाई थी गाइस, इतनी डांट खाई थी, मतलब मुझे दोस्तों ने बोला भाई तू बैठ जा थोड़ी देर, कोई बात नहीं. बट ऑन द सेम डे हमारा वो स्टोरी बुक नरेशन का टेस्ट था, एंड आई गॉट द सेकंड प्राइज इन दैट. तो उस चीज से पता लगा कि भाई हाँ, कहीं भी जाओ गिरोगे तो उतना तो पड़ेगा अगली बार में, तभी होगा. तो जी टी ओ सर से बहुत क्लियर हो गया था मेरा जी टी ओ, क्योंकि मुझे आई नो दैट मैं थोड़ा जी टी ओ फंसता था, तो बट मास में आके मेरा जी टी ओ बहुत अच्छा क्लियर हुआ. एंड आप उधर कमांड टास्क कैसा हुआ? सर कमांड टास्क में गया हूँ सर, लाइक आई कॉल्ड माई सबऑर्डिनेट, उन्होंने बोला एंड आई जस्ट गो दिस साइड, उन्होंने बोला ये ऐसे करो वैसे करो, उन्होंने प्रेशर डाला, मैं करता गया बस सर, निकल गया सर. इट वॉज वेरी इजी सर, पहली बार होता लाइक कमांड टास्क में इतना फ्लो करके गया सर. So my interview took like 45 minutes chala, lekin second person ne bhi interview start kar diya 15 to 20 minutes, unhone bhi questions puche. So sir like all sab kuch PIQ, they asked about my technical things and like kaha se kari hai coaching, I told him that Amaz se, and pucha kaise improve kara hai, and because aapka 6th attempt tha, so they must have asked you ke tumne itni baar nahi hua, is baar kaise hue, to coaching liya. So maine pucha, bola na main, I told that I went for the coaching, bola acha is baar kya lag gaya. मैंने बताया सर आई यूज फॉर साइक, लाइक आई यूज टू डू साइक प्रैक्टिसेज एंड ऑल. जी टी ओ में सर थोड़ा और क्लियर हुआ कोचिंग जाके, एंड इंटरव्यू मैंने मॉक दिया था, तो मुझे मॉक में अपनी गलतियाँ पता चली, तो आई वर्क ऑन दैट थिंग एंड उससे जाके मैं अपने आप को इम्प्रूव कर सका सर. So it lasted about an hour plus. Yes, sir. Interview 8 hours super chill. Like 50 minutes. 50 minutes. 40 minutes 1%. So how was our conference? Conference was like 10 minutes was waiting. Achha. And I went inside and I sat down there and he just asked, "Arey Raman, what a great shirt! कहाँ से खरीदी?" मैं बोला सर, Big Billion Days थी, उधर से खरीदी. तो then he asked me then 2-3 questions that I asked me. He want to verify some things like job and all and like how you prepare. If इस बार नहीं हुआ तो क्या होगा? तो मैं हर टाइम बोलता था कि इस बार नहीं हुआ तो सर दोबारा आऊँगा SSP मैंने, लेकिन इस बार बोला कि सर मैं अपने आप में इम्प्रूव करूँगा, मैं अपनी जो टेक्निकल थिंग्स है उनमें वर्क करूँगा, मैं मास्टर्स ले जाऊँगा और साथ में SSP भी आके जाऊँगा, क्योंकि सर इट इज़ माई गोल ओनली. So and after that sir, now what advice would you like to give to the class? How should they proceed? They are in the second week, in the first week of EMAS. What should they focus on? What do you think should they do? So guys, first week hai, to relax karo. Koi baat nahi, thoda lag raha hoga, I know, but ho jayega dheere dheere. Like jab tum last week mein pahunchoge, tumhe lagega you have an achievement. Like idhar tak pahunch, last वीक तक पहुंचना एक अचीवमेंट ही होता है. ठीक है, आई नो. ठीक है, एंड बस जस्ट फॉलो अमास. ठीक है, एंड जीके पढ़ते रहो, क्योंकि जीके दे आर आस्किंग क्वेश्चन फॉर द जनरल नॉलेज, बिकॉज बहुत चीज़ें हो रही है आजकल, एंड यू हैव टू गो थ्रू, दे विल आस्क, कीप आस्किंग द थिंग्स सेम. एंड एनीथिंग यू वांट टू आस्क हिम, आई थिंक स्टूडेंट्स स्पेशली द स्टूडेंट्स, एनीथिंग यू वांट टू आस्क अमन?